कितना बेटर लग रहा है? 80%। कितना टाइम हो गया इस दर्द को? राइट साइड की इसका तो बहुत साल हो गए। और इसका जो बैक में वाला है ये अभी रिसेंटली ज़्यादा ये रिसेंट हाथ वाले का ज़्यादा टाइम हो आज का तो बहुत टाइम हो गया। थोड़ा दिन रिलैक्स करो, वीडियो कराओ, फिर एक्सरसाइज करो, फिर तो अभी कुछ टाइम से चालू है। थोड़ा सा नीचे आ रहा है ऐसे इधर सीधी लंबा सांस लीजिए, छोड़ दीजिए और लंबा सांस छोड़ दीजिए। पूरे गले में इधर घुमा लीजिए, लंबा सांस छोड़ दीजिए और लंबा सांस छोड़ दीजिए। लो छोड़िए, लो शरीर में कैसे लेके बोल लीजिए लंबा से छोड़ दीजिए। रिलैक्स रिलैक्स, लूज, बिल्कुल लूज, शरीर बिल्कुल ढीला, शरीर बिल्कुल ढीला। बिल्कुल लूज, शरीर बिल्कुल लूज रखिए। आप कुछ मत कीजिए, आप कुछ मत कीजिए। लंबा सांस छोड़िए, थोड़ा और नीचे आ जाइए और नीचे थोड़ा सा सीधे होगी। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए और शरीर बिल्कुल लूज रखते हैं। लंबा सांस लेके छोड़ना है, रोकना नहीं। छोड़िए, दूसरे
इसको ऐसे करेंगे, शरीर मूव रखिए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, सीधा हो जाए। छोड़िए, आप कुछ मत कीजिए, इसको भी छोड़िए, कुछ मत कीजिए, आप लोग छोड़िए, लोग छोड़िए, शरीर ढीला, शरीर ढीला, लूज, बिल्कुल लूज रखिए, बिल्कुल लूज, लूज छोड़िए, लूज छोड़िए, छोड़िए, लूज छोड़िए, लूज छोड़िए, बैठिए, फिर बैठिए, पैर ऊपर कीजिए, और ऊपर और ऊपर थोड़ा सा, दोनों रीडर के पीछे, लंबा सांस, पैर इधर करिए, शरीर बिल्कुल बिल्कुल लंबा सांस, शरीर बिल्कुल ढीला, बिल्कुल ढीला, लंबा सांस, छोड़िए, बिल्कुल परफेक्ट, बैठ जाइए और मूवमेंट सारे चेक कीजिए, कितना बेटर लग रहा है? 80% एक ही सेशन में बेटर लग जाएगा। अभी सुबह तक जब आया था यहाँ तक आ रहा था, यहाँ पे हल्का सा पेन आ रहा है। कोई बात नहीं, वो भी चले जाएगा। बाकी आपके बैक पेन चेक कीजिए जो आ रहा था आपको, कोई दिक्कत तो नहीं आ रहा? हल्का सा यहाँ स्टिफनेस है, दर्द नहीं। दर्द नहीं है, स्टिफनेस, तो वो नेक्स्ट सेशन में और बाकी के जो सेशन है उसमें चले जाएगा। तो आप क्या बोलेंगे? क्योंकि ये वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, अच्छा सोशल मीडिया के लिए, तो आप क्या बोलना चाहेंगे लोगों को जो ये ट्रीटमेंट करवाएंगे? इट्स बेटर, अगर ये लेना ट्रीटमेंट बहुत ज़रूरी है। मैंने भी बहुत सी वीडियो में देखा, बट आज मैंने करवाया तो मुझे बहुत फ़र्क लगा। ये काफ़ी मतलब मच बेटर है पहले से। आई फील रिलैक्स। कितना बेटर लगता है मैंने बता दीजिए, आपको एक सेशन में कितना बेटर लगता है? 1 सेशन में मुझे ऐसा फील हो रहा है कि मैं बिल्कुल हल्का हल्का फील कर रहा हूँ। बॉडी अपनी मेरी कितना परसेंट ठीक लग रहा है आपको पहले सेशन? 80%, 80% 80-85% मेरे को अच्छा लग रहा है। मतलब मेरे को रिलैक्स मतलब लग रहा है कि आप ठीक हो जाएगा दूसरे हाँ। सेशन में। थैंक यू बढ़िया। डॉक्टर, थैंक यू। वेलकम सर। Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.